और ये तो हम बात सभी लोग जानते हैं कि दुनिया में ऐसे लोग रहते हैं जिनके मात्र पालतू कुत्ते ही उनके लिए सब कुछ होते हैं। जो कर्नाटक के रहने वाले शिवप्पा येलप्पा मारुति का हाल है, जो अपने कुत्ते से इतना ज्यादा प्यार करते हैं। इतना प्यार करने के दौरान उन्होंने अपने क्रिस के बर्थडे पर उन्होंने आलीशान पार्टी दे दी और इस पार्टी के दौरान इस अनोखे पार्टी में 100-200 नहीं बल्कि 4000 से अधिक मेहमान भी शामिल हुए थे। है ना वीडियो अमेजिंग और बेहतरीन से बताएंगे इस कुत्ते के बारे में। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग तो वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते, कंजूसी बहुत करते हो, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस भाई साहब ने अपने कुत्ते से 100 किलो का केक भी कटवाया। जिंदगी हो तो ऐसे, वरना हम भी हो जाएंगे झंड।